साइंस कहता है यावन लेने के वक्त ब्रेन का कंट्रोल सिस्टम वीक होता है और सबकॉन्शियस थॉट्स ज्यादा एक्टिव हो जाते हैं। इस वक्त अगर इंसान का नफ्स, डिजायर्स या पास्ट एक्सपीरियंसेस बुरे हैं तो गलत ख्याल, वसवसे, बोर्डम यानी बेचैनी, घबराहट, शेमफुल थॉट्स एक्टिवेट होते हैं। आप भी चेक करना, जब आपको यावन आए रुको। कुरान के मुताबिक शैतान वसवसे देता है, स्पेशली जब इंसान गाफिल हो। सूरह अल अराफ में लिखा है चैप्टर 7 आयत 200, अगर शैतान तुम्हें वसवसे दे तो अल्लाह की पनाह मांगो। जब इंसान अल्लाह को याद नहीं करता, बोर्ड होता है या गाफिल होता है, अल्लाह पाक हिफाजत करे। सुनो, शैतान उसके मुंह से नहीं लेकिन दिल और दिमाग से अंदर चला जाता है। उस वक्त वो गलत ख्याल, इरादे डाल देता है। हाँ, यही सच है।